अस्सलाम वालेकुम। अक्सर लोग बहुत ज़्यादा कंप्लेन करते हैं कि ओरिफ्लेम के जो शैम्पूज़ हैं वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हैं, इस वजह से वो डेली यूज़ की प्रोडक्ट के ऊपर इन्वेस्ट नहीं करते। इसलिए मैं आज आपके लिए एक केमिकल और एक ऑर्गेनिक शैम्पू का कंपैरिजन लेकर आई हूँ। ये वाला जो केमिकल वाला शैम्पू है ये 330 में अवेलेबल है और इसकी क्वांटिटी आप देख सकते हैं 185 ml है। इसके कंपैरिजन में ये जो ऑर्गेनिक शैम्पू है ये इसकी क्वांटिटी 250 ml है और ये मैंने 850 में लिया था ऑलमोस्ट 4 मंथ्स पहले, तब से मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। ये वाला जो केमिकल वाला शैम्पू है ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, लोग इसको डेली बेस पे भी यूज़ करते हैं क्योंकि इसके कोई रिजल्ट्स नहीं होते, केमिकल वाले बने हुए हैं और डेली बेस पे यूज़ करने की वजह से हमारे शैम्पू जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। 1 डेढ़ महीने बाद हमें फिर नया लेना पड़ता है और इसकी